ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି ତୁମମାନଙ୍କୁ ପୂର୍ବରୁ ଯାହା ଶିଖାଯାଇଥିଲା ସେହି ସବୁକୁ ତୁମେମାନେ ମନେ ରଖିଛ। ଏହି କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଅଭ୍ୟାସ ସହିତ କିଛି ନୂଆ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ, ଯେମିତିକି ତୁମେମାନେ ଜାଣିଛ ସପ୍ତାହର ପ୍ରଥମ ଦିନରେ ତୁମେମାନେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିଥାଅ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ଯାହା ଶିଖିଥାଅ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିଥାଅ। ତୁମେମାନେ ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାହା ସବୁ ଶିଖିଛ ତାହା ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଫାଇଲ୍ର ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାଗ ଅଟେ ଏବଂ ଏହାକୁ ତୁମେମାନେ ଭବିଷ୍ୟତରେ ଅଫିସ୍ କାମ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏହା ତୁମ ପାଇଁ ବହୁତ କାମରେ ଆସିବ, କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ଆସ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ଆସ କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ କିଛି ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ସ୍ଲାଇଡ୍ ସୋ ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ କେଉଁ କମାଣ୍ଡର ବ୍ୟବହାର କରିବ? ସ୍ଲାଇଡ୍ ସୋ ପାଇଁ ତୁମେ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ F5ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ସାଇଡ୍ ବାର୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ଏହାକୁ ତୁମେ କିପରି ଲୁଚାଇବ କିମ୍ବା ଦେଖାଇବ। ସାଇଡ୍ ବାର୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଲେଆଉଟ୍କୁ ଦେଖାଇପାରିବ କିମ୍ବା ଲୁଚାଇ ପାରିବ। ଏହାକୁ ଲୁଚାଇବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଭ୍ୟୁ ମେନୁକୁ କ୍ଲିକ୍ କର ଏବଂ ତାପରେ ସାଇଡ୍ ବାର୍ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଲେଆଉଟ୍ ଲୁଚିଯିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍କୁ କିପରି ନର୍ମାଲ୍ ଭ୍ୟୁ କରିବ ଯଦି ଏହା ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଯାଏ। ସ୍ଲାଇଡ୍ ଭ୍ୟୁକୁ ନର୍ମାଲ୍ ଭ୍ୟୁ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଆମକୁ ଭ୍ୟୁ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ତାପରେ ନର୍ମାଲ୍ ଅପ୍ସନ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କରିବା ପାଇଁ ହେବ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ତୁମର ଫାଇଲ୍ ନର୍ମାଲ୍କୁ ଆସିଯିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ହେଡର୍ ଏବଂ ଫୁଟର୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ହେଡର୍ ଏବଂ ଫୁଟର୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ଡେଟ୍ ଏବଂ ଟାଇମ୍, ଗୋଟିଏ ଟାଇଟେଲ୍ କିମ୍ବା ହେଡିଂ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ୍ ନମ୍ବର ମଧ୍ୟ ଲଗାଇପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଜୁମ୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ଜୁମ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ୍ର ସାଇଜ୍କୁ ବଢ଼ାଇ ପାରିବ କିମ୍ବା କମାଇ ପାରିବ। ତୁମର ଆବଶ୍ୟକ ଅନୁସାରେ ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ର ସାଇଜ୍କୁ ରଖିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଫିଲ୍ଡ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ? ଫିଲ୍ଡ ଅପ୍ସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ଡେଟ୍, ଟାଇମ୍, ସ୍ଲାଇଡ୍ ନମ୍ବର, ପେଜ୍ କାଉଣ୍ଟ ଇତ୍ୟାଦି ଇନ୍ସର୍ଟ କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବାର ନୂଆ ଉପାୟ ଶିଖ। ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। କ'ଣ ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିଦେଲ କି? ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଜାଣିବା ଆଜି ଆମେ କ'ଣ ଶିଖିବା। ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଯାହା ସବୁ ଶିଖିଥିଲ ଆଜି ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ ଏବଂ ତୁମେ ହାଇପରଲିଙ୍କ୍ ଏବଂ ଚିତ୍ରଗୁଡ଼ିକୁ ଇନ୍ସର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଇନ୍ସର୍ଟ ମେନୁର ଅପ୍ସନ୍ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଭ୍ୟାସ କରିବା ଆରମ୍ଭ କରିବା। ତାପରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଚାରୋଟି ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଇନ୍ସର୍ଟ କର ଏବଂ ପ୍ରଥମ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଟାଇପ୍ କର। ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ଫଣ୍ଟ ୱାର୍କ ଗ୍ୟାଲେରୀକୁ ବ୍ୟବହାର କରି ଅଭ୍ୟାସ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ଫଣ୍ଟ ୱାର୍କ ଗ୍ୟାଲେରୀର ବ୍ୟବହାର ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଶିଖିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଫଣ୍ଟ ୱାର୍କ ଗ୍ୟାଲେରୀକୁ ଅଭ୍ୟାସ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ବ୍ଲାଙ୍କ ସ୍ଲାଇଡ୍ ନିଅ
एथिपाई एहिठारे क्लिक करी न्यू स्लाइड ऊपर क्लिक करो एहा द्वारा गोटे नुवा स्लाइड आसी जिवो एहा को ब्लैंक स्लाइड करो लेआउट ऑप्शन को जाई एवं ता परे फॉन्ट वर्क गैलरी ऑप्शन को जाई गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो तुम्हें देखी परिबो सेठारे विभिन्न प्रकार स्टाइल रही छि एहिठारे तुम इच्छा मुताबिक गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो एवं ओके बटन को प्रेस करो एहा परे एहा ऊपर गोटे थरो क्लिक करो एहिठारे तुम्हें तुम्हारो टेक्स्ट को लेखि परिबो एहिठारे तुम्हें तुम्हारो टेक्स्ट लेखि परिबो जेउ भली वीडियो रे वर्तमान लेखा जाय छि वेलकम तापर टू एवं तुम्हें जे चाहिबो आ गोटे नुवा लाइन को जीवा पई तुम्हें एंटर बटन को गोटे थरो प्रेस करो तापर नुवा लाइन रे तुम्हें लेखि परिबो जेउ भली वीडियो रे वर्तमान लेखा जाय छि कंप्यूटर शिक्षा एहा परे तुम्हें यहाँ को एडजस्ट करि परिबो जो भली वीडियो रे वर्तमान करा जाय छि एवं ता परे गोटे थरो बाहर क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हें जो स्टाइल टे सिलेक्ट करथिलो से स्टाइल रे तुम्हारो टेक्स्ट हो जाय छि एबे एहा ऊपर आ गोटे थरे क्लिक करो एवं चारि पाखर थिबा बिंदु को टाणु छ तबे तुम्हें देखि परिबो यहारो साइज बड़ होई जिवो बाम पाखरे तुम्हें देखि परिबो गोटे टूल बार आसी जाय छि एहिठार तुम्हें यहारो मॉडिफिकेशन करि परिबो एथिरे कोनसी प्रकार परिवर्तन करि परिबो जे भली वीडियो रे वर्तमान करा जाय छि एहिठारे विभिन्न प्रकार स्टाइल को तुम्हें सिलेक्ट करि परिबो तुम इच्छा मुताबिक एहिठारे विभिन्न ऑप्शन तुम्हें देखि परिबो जे भली वीडियो रे वर्तमान देखा जाय छि एवं गोटे पर गोटे ऑप्शन को तुम्हें चेक करि परिबो एवं ताहाकु व्यवहार करि परिबो जदि चाहिबो अन्य किछि तुम्हें स्टाइल नवा पई तबे एहिठारे क्लिक करि जेकोणसी गोटे स्टाइल को तुम्हें सिलेक्ट करि परिबो एवं सेही हिसाब रे तुम्हारा टेक्स्ट होई जिवो एबे एहा मध्ये कलर मध्ये तुम्हें फिल करि परिबो जे भली वीडियो रे वर्तमान कलर फिल करा जाय छि एही भली भाव रे तुम्हें विभिन्न प्रकार कलर को सिलेक्ट करि फिल करि परिबो। एही भली भाव रे तुम्हें फॉन्ट वर्क गैलरी ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। वर्तमान जाओ एवं तुम्हें स्लाइड व्यू को किपरी चेंज करिबो देखाओ एवं ताहाकु पुनर्बार नॉर्मल व्यू को आनो। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं एहारो सहाय्य रे एहाकु करो। वर्तमान तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे जे स्लाइड रहिछि ताहा नॉर्मल व्यू रे रहिछि। जदि एहा को तुम्हें चाहिबो परिवर्तन करिवा पई तो तुम्हें अन्य व्यू को परिवर्तन करि परिबो जेउं परी की आउटलाइन नोट्स हैंडआउट किंबा स्लाइड शटर। वर्तमान तुम्हें आउटलाइन उपरे क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो स्लाइड आउटलाइन मोड को आसी जाय छि। सेही भरे नोट्स उपरे क्लिक करो एवं तापर हैंडआउट उपरे क्लिक करो एवं सेही परे स्लाइड शटर उपरे क्लिक करि तुम्हें एहार परिवर्तन करि परिबो। एबे पुनर्बार नॉर्मल उपरे क्लिक करो एवं तुम्हारा स्लाइड तुम्हें देखि परिबो नॉर्मल अवस्था को आसी जाय छि। एही परी तुम्हें स्लाइड रो व्यू को परिवर्तन करि परिबो एवं एहा को पुनर्बार पूर्व अवस्था को मध्य आनी परिबो। ता परे तुम्हें स्लाइड पेन को किपरी लुचाइबो ताहा देखाओ। जदि किछि असुविधा होउछि तेबे एही वीडियो रो सहाय्य रे स्लाइड पेन को लुचाओ। वर्तमान स्लाइड पेन को हाइड किंबा लुचाइबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हार कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। ता परे स्लाइड पेन ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो स्लाइड पेन टी लुचि जाय छी जो भली तुमको वीडियो रे देखा जाय छी। एही भली भाबरे तुम्हें स्लाइड पेन ऑप्शन को लुचाई परिबो। ता परे तुम्हें समस्ते टूल बार को व्यवहार करी ड्राइंग बार लाइन एवं फिलिंग एवं स्टैंडर्ड टूल बार को किपरी लुचाइबो देखाओ। वर्तमान तुम्हें
रूलर को किपर लुचाइब देखाओ। जदि किसी असुविधा हो रूलर को लुचाइवापी तेबे एही भिडियोर साहाज्य नियो। वर्तमान टूल बार गुड़ी को लुचाइवापी प्रथमे तुम्हें तुम्हारो कर्सर को नहीं व्यू मेनू ऊपर क्लिक कर। तापरे टूल बार ऑप्शन पाखो को तुम्हारो कर्सर नियो। तुम्हें देखिपार कि टूल बार पूर्वर सिलेक्ट हो ड्रॉइंग ऑप्शन पर गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखिपार ड्रॉइंग टूल बार टी लुचि जापरी पुनर्बार व्यू मेनू को जाओ एवं तापरे टूल बार ऑप्शन को जाई लाइन एंड फिलिंग ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा लाइन एंड फिलिंग टूल बार टी लुचि जीव। एबे पुनर्बार व्यू मेनू को जाओ एवं गोटे थर क्लिक कर। तापरे टूल बार ऑप्शन को जाई तुम्हें परवर्ती ऑप्शन स्टैंडर्ड ऑप्शन को क्लिक कर। तुम्हें देखिपार स्टैंडर्ड टूल बार टी लुचि जाई। वर्तमान रूलर को हाइड करने किंबा लुचाइवापी तुम्हें व्यू मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर जो भि वीडियो रे देखा जाई। तापरे रूलर ऑप्शन पाख को तुम्हारो कर्सर नियो एवं तापरे गोटे थर क्लिक कर जो भि तुमको वीडियो रे देखा जाई। यह द्वारा तुम्हें देखिपार रूलर टी लुचि जाई भाव तुम्हें रूलर को लुचाई पार। तापरे तुम्हें तुम्हार स्लाइड रे डेट एवं टाइम एवं पेज नंबर को इनसर्ट करने हेडर एवं फुटर को व्यवहार कर। जदि किसी असुविधा तबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान हेडर एवं फुटर व्यवहार को अभ्यास करने प्रथमे तुम्हें तुम्हार कर्सर को व्यू मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर जो भि वीडियो रे देखा जाई। तापरे हेडर एवं फुटर ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर। तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेब एथे तुम्हें देखिपार स्लाइड ऑप्शन टी पूर्वर सिलेक्ट हो रही। एबे एठार तुम्हें फुटर को इनसर्ट करने तुम्हें टेक्स्ट टाइप करमें फुटर में पाइबा चाहू जो भि वर्तमान यठार वीडियो रे लिखा जा कंप्यूटर एवं तापर स्लाइड नंबर ऑप्शन पर क्लिक कर। एबे तुम्हें देखिपार डेट पूर्वर ऑलरेडी सिलेक्ट हो एबे अप्लाई टू ऑल ऊपर क्लिक कर। तुम्हें देखिपार यठार पेज नंबर तुम्हें देखिपार एवं फुटर देखा जाऊना कारण यह नॉर्मल व्यू रे अच्छी। नोट्स ऑप्शन ऊपर क्लिक कर। तुम्हें देखिपार सेठारे फुटर एवं पेज नंबर दुईट जाक अच्छी। से ही तुम्हें जदि आउ गोटे ऑप्शन ऊपर क्लिक कर तो एबे तुम्हें देखिपार यठार फुटर एवं पेज नंबर दुईट जाक देखा जाउची। एही भाव में तुम्हें हेडर एवं फुटर को व्यवहार करिपार। वर्तमान तुम्हें समस्त ऑप्शन गुड़ी को देखाओ जो गुड़ी को तुम्हें पूर्वर लुचाई थिलो। जदि किसी असुविधा तबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान आमे जो ऑप्शन गुड़ी को लुचाई थिले ताहाकु पुनर्बार आणिया पई प्रथमे तुम्हें व्यू मेनू ऑप्शन ऊपर क्लिक कर जो भि वीडियो रे देखा जाई। तापरे साइड बार ऑप्शन ऊपर क्लिक कर। यह द्वारा तुम्हें देखिपार लुचिता साइड बार टी पुनर्बार आसी जाई। से ही पुनर्बार व्यू ऑप्शन को जाओ एवं तापरे स्लाइड पेन ऊपर क्लिक कर। तुम्हें देखिपार स्लाइड पेन आसी जाई। से ही पुनर्बार व्यू ऑप्शन को जाओ एवं तापरे टूल बार ऑप्शन को जाओ। एबे प्रथमे ड्रॉइंग ऊपर क्लिक कर। तुम्हें देखिपार ड्रॉइंग टूल बार आसी जाई। से ही पुनर्बार व्यू ऑप्शन को जाओ एवं तापरे टूल बार ऑप्शन को जाई एठारे तुम्हें स्टैंडर्ड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर। तुम्हें देखिपार स्टैंडर्ड टूल बार आसी जाई। एहाको तुम्हें पुनर्बार पूर्वावस्था को आनी पारिबो जो भि वीडियो रे देखा जाई। एबे पुनर्बार व्यू ऑप्शन को जाओ एवं तापरे टूल बार ऑप्शन को जाई लाइन
एंड फिलिंग ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखि पारिब लाइन एंड फिलिंग टूल बार टी विजिबल हो नाही तेणु एहिठारे बिंदु ऊपर गोटे थर क्लिक कर एवं तुम्हें देखि पारिब लाइन एंड फिलिंग टूल बार टी आसी जाइछि जो भाई वीडियो रे तुमको देखा जाइछि। एबे पुनर्बार व्यू ऑप्शन को जाओ एवं तापरे रूलर ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखि पारिब लुचिथिबा रूलर ऑप्शन टी पुनर्बार आसी जाइछि। एही भली भाबरे तुम्हें लुचिथिबा ऑप्शन गुडी को पुनर्बार पाई पारिब एवं वर्तमान जाओ एवं जे कोनसी गोटिए स्लाइड रो डुप्लिकेट स्लाइड करी देखाओ। जदि एहा करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो देखि सिखो। वर्तमान डुप्लिकेट स्लाइड पाइबा पई प्रथमे तुम्हें सही स्लाइड को सिलेक्ट कर जहार डुप्लिकेट पाइबा पई चाहुछो। वर्तमान द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट कर तापरे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को रही गोटे थर क्लिक कर एवं तापरे डुप्लिकेट स्लाइड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो गोटे नुआ स्लाइड आसी जाइछि जे भली पूर्व स्लाइड टी थिला। एबे तुम्हें देखि पारिबो दुई नंबर एवं तीन नंबर स्लाइड समान भली अटे। तापरे तुम्हें तैयारी करथिबा डुप्लिकेट स्लाइड को किपरि डिलीट करिबो ताहा देखाओ। जदि एहा करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो देखि सिख। वर्तमान स्लाइड को डिलीट करिबा पई प्रथमे तुम्हें सही स्लाइड को सिलेक्ट कर जहाँ को डिलीट करिया पई चाहुछो। वर्तमान आमे तीन नंबर स्लाइड टी को डिलीट करिया पई चाहुछु तेणु एहा ऊपर गोटे थर क्लिक कर तापरे एडिट मेनू को जाओ एवं सेटर थिबा डिलीट स्लाइड ऑप्शन ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें नुआ तयारी करथिबा स्लाइड टी डिलीट होई जाइछि जहाँ को तुम्हें सिलेक्ट करथिलो। वर्तमान गोटे नुआ स्लाइड आनो एवं एबे आसो हाइपरलिंक विषय रे सिखिबा। तुम्हें कही पारिबो आमे हाइपरलिंक को काहे की व्यवहार करू। हाइपरलिंक को व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा कौनसी फाइल को हाइपरलिंक दे लिंक करी पारिबो एवं तापरे हाइपरलिंक को व्यवहार करी सही फाइल को ओपन करी पारिबो एवं सेथिरे काम करी पारिबो। तुम्हें हाइपरलिंक रो व्यवहार सही भली करिबो जेउ भली तुम्हें राइटर रो अध्याय सिखिथिलो। एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं हाइपरलिंक रो व्यवहार किपरि करा जाय ताहा सिखिबा। वर्तमान हाइपरलिंक को व्यवहार करिवा पई प्रथमे तुम्हें गोटे नुआ स्लाइड नियो जेउ भली वीडियो रे देखा जायछि तापरे हाइपरलिंक रे तुम्हारो फाइल को जोड़ीबा पई तुम्हें प्रथमे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को इनसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर तापरे हाइपरलिंक लिखा जाइथिबा ऑप्शन पाख को तुम्हारो कर्सर नहीं गोटे थर क्लिक कर तुम आगरे गोटे बॉक्स आसीबो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि तुम्हें देखि पारिबो एठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि तुम्हें जेउठारु तुम्हारो फाइल को आनिया पई चाहुछो। तेणु वर्तमान आमे फाइल टी को डॉक्यूमेंट रु नवा पई चाहुछु तो डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर तापर एठारे ओपन फाइल आइकन उपर गोटे थर क्लिक कर तुम आगरे आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे विभिन्न प्रकार फाइल रही थी तुम्हें देखि पारिबो एवं तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करी तल को किंबा ऊपर को करि पारिबो। एबे तुम्हार फाइल टी चेक करिबो केउठार अछि जेहेतु हमर फाइल टी वर्तमान डॉक्यूमेंट रे अछि तो डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर तापरे जो फाइल टी को तुम्हें लिंक करिया पई चाहुछ ताहाकु सिलेक्ट कर एथिपई स्क्रॉल बार व्यवहार करि पारिबो। वर्तमान आमे एही फाइल टी को ओपन करिया पई चाहुछ सी एस रो फाइल टी को तो एहाकु क्लिक कर एवं तापरे ओपन ऑप्शन उपर क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो एठारे तुम्हार फाइल रो ना एवं फाइल रो एड्रेस आसी जाइछि। एबे अप्लाई उपर क्लिक कर गोटे थर एवं तापरे क्लोज उपर क्लिक कर
तुम्हें देखी पारिबो इठार गोटे लिंक आसी जाइछि एहा माध्यम रे तुम्हें फाइल को ओपन करि पारिबो एबे गोटे थरो बाहर प्रेस करो तुम्हारो माउस को फाइल ऊपर को तुम्हारो पॉइंटर नेले सेठे गोटे छोटो हाथ भली चिन्ह आसुछि एबे तुम्हें कंट्रोल बटन को बाम हाथ रे प्रेस करी एहा ऊपर गोटे थरो क्लिक करो तुम्हें देखी पारिबो सेही फाइल टी ओपन होइ जाइछि जे फाइल टी को तुम्हें लिंक करिथिलो एहा को तुम्हें चेक करि पारिबो सेही फाइल टी को एठा रे जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि एबे याकु क्लोज कर दियो एवं एही परि भाव रे तुम्हें हाइपरलिंक को व्यवहार कर पारिबो एबे आसो एही वीडियो को देखि चित्र को इंसर्ट करबा विषय रे सिखिबा वर्तमान गोटे चित्र को तुम्हारा फाइल रे इंसर्ट करबा पई प्रथमे तुम्हें गोटे नुआ स्लाइड नियो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि एहा परे एथिरे चित्र को इंसर्ट करबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा कर्सर को इंसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो ता परे पिक्चर ऑप्शन को जाओ सेठे तुम्हें देखि पारिबो फ्रॉम फाइल बोली गोटे ऑप्शन रहिछि ताहाकु क्लिक करो एबे तुम्हें देखि पारिबो तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो सेठे विभिन्न प्रकार चित्र थिबार तुम्हें देखि पारिबो एहिठार तुम्हें गोटे चित्र को सिलेक्ट करो एवं तापरे ओपन उपरे क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारो स्लाइड रे गोटे चित्र इंसर्ट होई जाइछि एवं एहारो चारि पाकर थिबा डॉट्स को जदि तुम्हें व्यवहार करिबो तबे एहारो साइज को मध्य कम किंबा बेसी करि पारिबो एवं तुम्हें देखि पारिबो गोटे टूल बार आसी जाइछि उपरे जहां माध्यम रे तुम्हें एथिरे परिवर्तन मध्य करि पारिबो जो भाई वीडियो देखाई एथिरे परिवर्तन करिया पाई जदि तुम्हें यार बैकग्राउंड कलर को चेंज करिया पाई तुम्हें इठारे क्लिक करि पारिबो एवं इठारे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि तुम्हें जे कोनसी गोटिए को सिलेक्ट करो एवं तापरे ओके बटन को प्रेस करो तुम्हें देखि पारिबो बैकग्राउंड कलर किछि मात्रा रे चेंज होइ जाइछि एवं एठारे क्रॉप पिक्चर बोली रहिछि एहा को क्लिक करी तुम्हें तुम आवश्यक अनुसार चित्र को काटि पारिबो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एही भली भाव रे तुम्हें चित्र को तुम्हारा स्लाइड रे इंसर्ट करि पारिबो आजिरो क्लास एही ठारे शेष हैला तुम्हारा इंप्रेस फाइल को बंद करो एवं तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भाव रे बंद करो आजिरो क्लास रे तुम्हें व्यू मेनू रो किछि ऑप्शन विषय रे सिखिलो एवं अभ्यास कलो जेमिति कि नॉर्मल आउटलाइन स्लाइड सॉर्टर स्लाइड शो हैंडआउट पेज नोट पेज साइड बार स्लाइड पेन टूल बार ग्रिड हेडर एवं फुटर एवं जूम एवं तुम्हें इनसर्ट मेनू रो किछि ऑप्शन विषय रे मध्य सिखिलो जेमिति कि हाइपरलिंक एवं चित्र को इंसर्ट करबा मध्य सिखिलो कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।